एक वेल्डर इतने पैसे कमा रहा है और जिस दिन आपने वो पैसे गिनने शुरू कर दिए, आई कैन गारंटी यू आप सॉफ्टवेयर की प्रोग्रामिंग भी छोड़ दी। हम लोग सोचते हैं कि मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज वाले लोग या बड़ी फैक्ट्रियों वाले लोग या बड़ी कंपनी वाले लोग ये बहुत पैसा कमा रहे हैं और लोगों को बहुत कम पैसा दे रहे हैं सैलरी के लिए। बट कहानी उल्टी है एक्चुअली। आज की डेट में स्किल्ड मैन पावर नहीं है। लोग वो काम नहीं करना चाहते जिसकी जरूरत है मार्केट। ठीक है, लोग वो काम करना चाहते हैं जिसको देख के ग्लैमर फील होता है।